भाई एक एकदम मस्त यूनिक सी चीज़ आई है देवनार में, और लगभग एकदम प्यारा है, खूबसूरत बकरा है, खूबसूरत मेंढा है, और लगभग है कितना किलो का रहेगा भाई? 95 के जी का। 95 kg मेरे फार्म से वेट हो गया है। हाँ, यहाँ पर शाम से जानवर है, थोड़ा फ्लक्चुएट 90 पकड़ो, 85 पकड़ो चलेगा भाई, भाई, 85 के जी का बकरा है। और भाई इसका एक ऐसा प्राइस बताओ कि 30 किलो से मेरे पास पला है भाई। हाँ, तो अभी क्या रेट से दे रहे थे लास्ट फाइनल जो देने वाला रेट है? 75 अपन आस्किंग कर रहे। हाँ। अगर कोई इंशाल्लाह जेन्युइन कस्टमर है 65 में दे देंगे। 65 में दे देंगे। नंबर? 7770200783। तो भाई किसी को भी इंटरेस्ट है तो भाई ने नंबर दिए, बहुत खूबसूरत चीज़ है भाई, तो आके देख सकते हैं इसको।